डायरेक्टर जनरल पीटीआई में पंजाब इरफान अली काटिया का कहना है कि सैलाबी खतरा अभी कम नहीं हुआ। कादराबाद के मकाम पर पानी का बहाव 10 लाख क्यूसेक से ज़ायद है, जिसकी वजह से दबाव का सामना है। यहाँ राइट बैंक का बंद टूटने के बावजूद ये खतरा है कि इसका लेफ्ट बैंक भी न टूट जाए, और अगर ये टूटा तो पिंडी भटियां, हाफिजाबाद और चिन्योट की आबादियों को खतरा है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में बात करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि पीछे से आने वाले पानी का फ्लो कम हुआ है, लेकिन सैलाबी रैलों की वजह से मुतादिद आबादियों को खतरा है। लाहौर में शादरा के मकाम पर सूरत हाल नाजुक है और आगे मुल्तान और सिंध के इलाकों में भी सैलाब का खतरा है। बिल्कुल अभी कम नहीं हुआ। हैदराबाद की बात करूं, हाफिजाबाद और मंडी बहाउद्दीन के मुकाम पे, तो इस वक्त हम शदीद वहाँ पे प्रेशर में हैं कि वहाँ 10 लाख जो तारीख का, पाकिस्तान की तारीख से बड़ा पानी है, इस वक्त वहाँ से गुजर रहा है। उसकी राइट बैंक को ब्रीच करने के बावजूद खुदा न खास्ता इरिगेशन अथॉरिटीज को ये खतरा है कि ये राह में कहीं लेफ्ट बैंक ब्रीच ना कर जाए, हाफिजाबाद और इलाकों में प्रॉब्लम हो सकता है। कोशिश ये है कि हम राइट बैंक पे ब्रीच होने के बाद अब लेफ्ट बैंक को बचा सकें, लेकिन उस पर बहुत ज्यादा दबाव है। लेफ्ट बैंक पे ब्रीच होता है तो इससे बहुत सारी सेटल्ड आबादियां हमारे ज़ेरे आब आएंगी, जिसमें पिंडी भटियां, हाफिजाबाद और चिन्योट के इलाके इसमें शामिल हैं। क्या अभी मजीद पानी आना, या कम से कम पीछे से अब आहिस्ता आहिस्ता फ्लो कम हो रहा है? जी, अब फ्लो कम हो रहा है और एक दफा पानी अब चनाब हो या रावी हो, सतलुज हो, इसमें रिसीविंग ट्रेंड है। अब मेन जो सोर्स है जो पाकिस्तान में दाखिल हो रहा वो रिसीड हो रहा है, लेकिन ये रेले इनको गुजरते हुए काफी सारी आबादियों को और काफी सारे नुकसानात का अंदेशा है।